السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين إمام المتقين وقائد الغر المحجلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين وخاتم النبيين سيدنا ومرشدنا ومولانا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى بأثره واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وقال تعالى ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم أو كما قال صلى الله عليه وسلم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما والحقني بالصالحين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم سامعین کرام، حضرات علماء کرام، نوجوانو، عزیزو، اللہ رب العزت کا بڑا فضل و احسان ہے کہ حسب معمول دسمبر کے آخر میں آپ حضرات کی خدمت میں حاضری کی سعادت حاصل ہوئی. مجلس تحفظ ختم نبوت بارہمولہ نے کئی سال سے یہ نظام بنایا ہے کہ دسمبر کے آخر میں یہاں پر جمعہ کا ایک نظام ہوتا ہے، پروگرام ہوتا ہے، جس میں ہم اپنے بھائیوں کو اور تمام سننے والوں کو دین اسلام کا تعارف اور اپنی ذمہ داریوں کا احساس دلاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی سیرت پاک میں ہمیں ایک بات ملتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان جگہوں پر جہاں میلے ہوتے تھے، لوگوں کا جماؤ ہوتا تھا، اجتماع ہوتا تھا، بازار لگتے تھے، لوگ کثرت سے جمع ہوتے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس موقع کو دعوت حق کے لیے غنیمت سمجھ کر اس کا بھرپور استعمال فرماتے تھے. اس زمانے میں عکاظ کا میلہ لگتا تھا، ذوالمجنہ کا میلہ لگتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے جاتے تھے. تو ہمارے بزرگوں نے یہی سنت اپنا کر کہ یہاں گلمرگ جو ایک زبردست سیاحتی مقام ہے پورے عالم میں جس کی شہرت ہے، جہاں ماشاءاللہ دنیا کے کونے کونے سے لوگ آتے ہیں، اور میزبانی کا فرض جو انجام دینا ہوتا ہے وہ ہمارے مسلمان بھائیوں کا ہوتا ہے الحمدللہ، تو کیوں نہ اپنے بھائیوں سے گفتگو کی جائے اور ان کو اپنی دعوتی حیثیت پر کھڑا کیا جائے کہ بھائی دو پیسے کمانا، پیٹ بھرنا، یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. اپنے عیال کو کے لیے جو ہے خرچ حاصل کرنا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے، لیکن اس سے بڑی ذمہ داری یہ ہے جو قرآن نے ہمیں بتائی، قو انفسکم واہلیکم نار، اپنے آپ کو بھی اپنے اہل عیال کو بھی اللہ کے غضب، اللہ کی جہنم سے، اللہ نے جو جہنم بنائی ہے عذاب کی جگہ، اس سے بچانے کی فکر کرنی ہے. تو ایک مسلمان
किसी भी हैसियत में हो, चाहे वो ताजिर हो, खरीदार हो, दुकानदार हो, घोड़े वाला हो, लिफ्ट वाला हो, कोई भी हो, होटल वाला हो, उसको कभी भी अपनी वो हैसियत भुलानी नहीं है कि वो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दीन का एक वारिस है और उसका रिप्रेजेंटेटिव, उसका नुमाइंदा है। उसके अतवार, उसके अखलाक, उसके किरदार, उसके गुफ्तार, उसके उठने बैठने से लोगों तक एक पैगाम जाना चाहिए। और ये अगर अल्लाह ताला हमें इसमें कामयाबी अता फरमाए तो पूरे आलम तक हमारी दावत पहुंच सकती है। अल्लाह ताला किसी को कबूल फरमा लेते हैं, किसी बंदे के दिल में बात आ जाती है, वो हक को समझ लेता है और फिर वो अल्लाह के फजल करम से हक का नुमाइंदा बनकर पूरे आलम में पहुंच जाता है। लिहाजा ऐसे मौक़ों का इस्तेमाल भरपूर होना चाहिए और ये सुन्नत है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अभी हमारे बुज़ुर्ग मौलाना अब्दुल क़य्यूम साहब आपसे मुखातब थे और उन्होंने आपको ये बात समझाई उसूली तौर पर कि अल्लाह ताला ने मुसलमान को एक ज़िम्मेदारी देकर यहाँ भेजा है। हमको अल्लाह ताला ने हर रंग में रंग जाने के लिए नहीं भेजा है, बल्कि एक रंग अल्लाह ने हमको दिया है जिसको फरमाया सिबगतल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाह सिबगा, अल्लाह का रंग। और अल्लाह से बेहतर किसका रंग हो सकता है? और ये रंग कब चढ़ता है? जब एक ईमान वाला पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस पर एक रंग चढ़ जाता है तौहीद का, रिसालत का, खत्म नबूवत का। यह रंग इतना मजबूत है, अल्लाह को इतना महबूब है, इस रंग के सामने किसी रंग की कोई हैसियत नहीं। अब इस ईमान वाले का काम है वो इस रंग की कदर पहचाने और वो कोशिश करे कि जितना मुझसे हो सके मैं अपनी ज़ात को, अपने घर वालों को, अपने पड़ोसियों को, अपने ताल्लुक वालों को, अपने रिश्तेदारों को और जहाँ तक मैं जा सकता हूँ पूरे आलम में, जहाँ तक अल्लाह ताला मुझे पहुँचाएं, मैं हर एक को इस रंग में रंगने की कोशिश करूँ। यही जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तरीक़ा था, यही हज़रत अम्बिया अलैहिस्सलाम का मुबारक तरीक़ा था, यही हज़रत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का मुबारक तरीक़ा था, यही पैगाम लेकर हमारे औलिया किराम इस पिरवारी में आए, जो पिरवारी पहले एक ज़माने में कुफ्रिस्तान रह चुकी है, फिर अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को सैयद अब्दुर्रहमान बुलबुल शाह रहमतुल्लाह अलैह तुर्किस्तान से तशरीफ़ लाए, हज़रत मीर सैयद अली हमदानी अमीर कबीर रहमतुल्लाह अलैह जो है हमदान से तशरीफ़ लाए और हमारे बुजुर्गान दीन कहाँ कहाँ से तशरीफ़ लाए, और वही रंग तमाम आलम पर चढ़ाने के लिए जहाँ पहुँचे। वरना वो यहाँ पर कोई तिजारत करने नहीं आए थे, कोई दुकान चलाने के लिए नहीं आए थे, कोई होटल उनका नहीं चल रहा था, कोई उनका जो है कमाई का कोई ज़रिया यहाँ नहीं था, वो सिर्फ ये रंग जो अल्लाह ने उन पर चढ़ाया था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सिबगतल्लाह, इस सिबगतल्लाह अल्लाह के रंग में सबको रंगने के लिए उन्होंने अपना वतन भी छोड़ा, उन्होंने तकलीफ़ें भी बर्दाश्त की, सख्तियाँ भी बर्दाश्त की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके दम कदम से उनकी मेहनतों को कबूल फरमाया और एक कुफ्रिस्तान को पिरवारी में तब्दील कर लिया। अल्लाह ताला इस पिरवारी की हमेशा हिफाजत फरमाए, ता कयामत अल्लाह ताला इसको सरजमीन औलिया बरकरार रखे और अल्लाह ताला हम सबको अपना वली बनाए और हमारी आने वाली नस्लों को भी अपने औलिया के तौर पर कबूल फरमाए। अल्लाह की ज़ात से कोई चीज़ बईद नहीं। मेरे भाइयों, अपनी ज़िम्मेदारियों के समझने का वक्त है। एक मुसलमान वो अपनी मनमानी नहीं कर सकता। देखिए, हम इस बात को समझते हैं कि इंसान जो यहाँ दुनिया में आता है वो अपनी मर्ज़ी से नहीं आता। हर एक जानता है कि कोई भी अपने इरादे से इस दुनिया में नहीं आया, अल्लाह ने उसको भेजा है, भेजने वाला अल्लाह है। आप में से कोई भी नहीं कह सकता कि नहीं, मैं अपनी मर्ज़ी से दुनिया में आया हूँ, मैंने इरादा किया फिर मैं दुनिया में आया, हमको तो पता ही नहीं है। ये तो अल्लाह ने हमको भेजा। जिस तरह अल्लाह ने हमको यहाँ भेजा है, ऐसे ही अल्लाह की जब मर्ज़ी होगी, जिस वक्त मर्ज़ी होगी, जैसे मर्ज़ी होगी, अल्लाह पाक हमें अपने दरबार में बुलाएंगे, जिसको अजलुम मुसम्मा और मौत कहते हैं। और ये एक्यूरेट टाइम है, इसमें ज़र्रा बराबर, सेकंड बराबर आगे पीछे नहीं होता। फ़ैज़ा जा अजलुम ला यस्ताख़िरून सा'अतन वला यस्तक़दिमून, इस वक्त मुकर्रर इतना
एग्जैक्ट टाइम होता है, इसमें जरा बराबर आगे पीछे। एक मशहूर वाकया है कि हज़रत सैयदना सुलेमान अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम मुल्क शाम में थे और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़ी सल्तनत हुकूमत अता फरमाई थी, पूरे आलम पर उनकी हुकूमत थी और क्या कहते हैं जिन्नात पर भी, इंसानों पर भी, हवा पर भी, चरिंदों पर भी, दरिंदों पर भी, परिंदों पर भी, सब पर आपकी हुकूमत थी। उनने खुदा से दुआ मांगी थी, रब्बी हबली मुल्क ला यंबगी लि अहद मिन बादी इन्नका अंतल वहाब, ए अल्लाह मुझे ऐसी सल्तनत दीजिए जो मेरे बाद किसी को न मिले, बेशक आप अता फरमाने वाले। अल्लाह ने बड़ी अजीम सल्तनत को दी। तो उनके उनकी मजलिस में, उनके दरबार में, चूँकि वो पैगम्बर थे, लोग भी आते थे और फरिश्ते भी आते थे, हज़रत मलकुल मौत जो सबकी रूह कब्ज़ करते हैं वो भी आते थे। तो एक मरतबा सुलेमान अलैहिस्सलाम की का दरबार लगा हुआ था तो हज़रत मलकुल मौत भी तशरीफ़ लाए, वो भी आए और एक साहब वहाँ बैठे हुए थे, मलकुल मौत उनको देख रहे हैं। तो इस शख्स पर घबराहट सी तारी हो गई कुछ, वो आया और उसने हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम से गुजारिश की, हज़रत आपको अल्लाह ने हवा पर तसल्लुत दिया है, हवा आपके क्या मातहत है, आप मेहरबानी करके हवा को हुक्म दे दें वो मुझे आनन फानन हिंदुस्तान पहुंचा दे। ये मुल्क शाम में वो खुद ही कह रहा है। तो हज़रत ने हवा को हुक्म दे दिया, वो आनन फानन हिंदुस्तान पहुंच गया मुल्क शाम से। और हिंदुस्तान जब वो पहुंचा तो उसके पहुंचने के फौरन बाद हज़रत मलकुल मौत ने आकर उसकी रूह को कब्ज कर, बात आई गई हो गई। इसके बाद अम्बिया अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते जाते हैं, एक मरतबा और मलकुल मौत वहाँ पहुँचे तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वाकया याद है, उन्होंने पूछा भाई मलकुल मौत से कि फ़लाँ दिन आप आए थे और आपने फ़लाँ शख्स को देखा था और वो शख्स मेरे पास आया और मैंने उसको हिंदुस्तान भिजवा दिया, फिर क्या हुआ? उनको तो पता नहीं। कहा हज़रत वो तो अजीब वाकया मेरे लिए। कहा क्या? कहा अल्लाह ताला रोज़ाना मुझे लिस्ट देते हैं, तुम्हें फलां की रूह फलां और इस तरह हिंदुस्तान में कब्ज़ करनी है। और वो बैठा हुआ था कहाँ? मुल्के शाम। मैं भी हैरान था, उसका वक्त करीब है और ये बैठा हुआ यहाँ, अल्लाह ने अपनी मर्ज़ी से क्या किया, उसने खुद आपसे गुजारिश की मुझे हिंदुस्तान पहुँचा दिए। और जो ही वो वहाँ पहुँचा मेरा टाइम बराबर था, मैंने उसकी रूह क्या कब्ज़। तो मेरे भाइयों, इंसान के अपने हाथ में नहीं, कहाँ मौत आएगी, कैसे आएगी, किस तरह आएगी, अल्लाह के हाथ में। तो इंसान का न आना अपने हाथ में है और न जाना अपने हाथ में है, सब कुछ अल्लाह के हाथ में। गर्म चाय ना ना मेन थ्रेश गार्ड मस गर्म सॉरी थर्मस। तो इंसान अल्लाह के हाथ में है। तो मेरे भाई ये नुक्ता, यहां नुक्ता समझिए, हम आए अल्लाह की मर्जी से और जाएंगे भी अल्लाह की मर्जी से। अब यहां जो हमारा टाइम है ये वक्ती है, ये वक्ती आर्जी है। अल्लाह ने हमको यहां पेपर करने के लिए, एग्जाम देने के लिए कुछ मुद्दत के लिए भेजा है। अभी मौलाना अब्दुल कय्यूम साहब आपसे बात कर रहे थे कि मुसलमान को एक तरीके पे चलना है, वो आज़ाद नहीं है, जो चीज़ जीचा है जिस रंग में रंग जाए। तो कोई सोचता है भाई हमें हमारे ऊपर क्यों इतनी पाबंदियाँ हैं, और कौम में भी तो मस्ती करती हैं। तो मेरे भाइयों यही है, हमने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, हम अल्लाह की बंदगी करेंगे। और बंदगी कैसे करेंगे? मुहम्मदुर रसूल, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक हम अल्लाह की क्या करेंगे? मनमानी नहीं करेंगे। तो भाई हम आए अल्लाह की मर्जी से, जैसे एक शायर कहता है लाई कज़ा आए अजल ले चली चले, लाई कज़ा हमको कज़ा लाई, अल्लाह का फैसला लाया, लाई कज़ा तो दुनिया में आए, लाई कज़ा आए अजल ले चली चले, अपनी खुशी आए न अपनी खुशी चले, अपनी खुशी से न हम यहाँ आए न अपनी खुशी से यहाँ से जाएंगे। तो भाइयों नुक्ता यह है कि जब यहाँ आना अपनी मर्जी से नहीं हुआ और यहाँ से जाना अपनी मर्जी से नहीं होगा तो यहाँ पर रहना भी अपनी मर्जी से नहीं, यहाँ भी अल्लाह की मर्जी से चलना होगा। जो आदमी अल्लाह की मर्जी से चलेगा और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलेगा वही कामयाब है।
यही नुक्ता हमें याद, हम जिंदगी भर याद रखना है। हमने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है, हम ला इलाहा के वारिस हैं, हम कलमे वाले हैं, हमने अल्लाह से अहद किया है, अल्लाह से वादा किया है, ऐ मौला हमारा सर आपके सामने झुकेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी कुर्बानी देनी पड़े, हम शिर्क नहीं करेंगे, हम कुफ्र नहीं करेंगे, हम आपसे बेवफाई नहीं, हम आपसे गद्दारी नहीं करेंगे, हमारा सर आप ही के सामने झुकेगा, हमारे हाथ आप ही के सामने उठेंगे, हमारी पेशानी जो है वो ज़मीन पर अगर पड़ेगी तो आप ही के लिए पड़ेगी और किसी के लिए नहीं। हमने अल्लाह से वादा किया है और हम बराबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए और लाए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। हमने अल्लाह से वादा किया है, कलमा पढ़कर हमने अहद किया है और अहद अल्लाह से किया है, और अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वला तनकुजु अहदल्लाहि मिन बादि मीसाकिही, वला तनकुजु अल-ईमान बादा तौकीदिया, अल्लाह से जो तुमने वादे किए हैं उनको मजबूत करने के बाद उनको तोड़ना नहीं। जो इंसान अल्लाह के वादे को तोड़ेगा उसको उसका अंजाम भुगतना होगा। तो ये जो ज़िंदगी है इसको समझिए क्या है, ये ज़िंदगी आर्जी एक मोहलत है। जिस तरह से हम इम्तिहान गाह में होते हैं, एग्जामिनेशन हॉल में होते हैं, वह हमारे पास एक पेपर होता है, हमारे पास एक टाइम होता है 3 घंटे का, 2.5 घंटे का, 2 घंटे का, हमें उस टाइम के अंदर अंदर वो पेपर फिलअप करना होता है, सवालात को भरना होता है, सवालात का जवाब देने होते हैं, और उसके बाद टाइम ख़त्म हो गया, नहीं करेंगे तो हमसे छीन लिया जाएगा, और उसके बाद रिजल्ट बोला जाएगा, हम चाहें न चाहें रिजल्ट हमारे सामने आएगा। इसी तरह मेरे भाइयों, हमारा पेपर चल रहा है, सुबह से ही हमारा पेपर चल रहा है, जब से हम बालिग हुए हमारा पेपर चल रहा है, और हर चीज़ दर्ज की जा रही है, हर चीज़ दर्ज की जा रही है। और कैसे दर्ज की जा रही है? एक बुज़ुर्ग ने अपने बेटे से कहा, तरबियत के लिए कहा, बेटा आज जो भी तुम करोगे, चाहे अच्छा करो चाहे बुरा करो, उसको लिख लेना डायरी में, क्या करना, जो तुम करो मर्जी तुम्हारी, मैं तुम्हें नहीं कहता हूं ये करना, मैं बस इतना कहता हूं मुझसे वादा करो जो तुम आज करोगे अच्छा या बुरा उसको लिख, और शाम को मुझे दिखा देना। तो बेटे ने कहा ठीक है, अब्बा जान ने मुझे पाबंदी तो लगाई नहीं है, मैं जो करूं वो करूं, बस लिखना है। अब इसने दिन भर लिख लिया, अब जब शाम को पेश करने का टाइम आया तो अब उसकी हालत खराब। अब्बा जान कह रहे बेटा लाओ भाई दिखाओ क्या दिखा है, वो टाल मटोल कर रहा है, कहा रे भाई लाओ। तो बेटा कहता है अब्बा जान बात यह है कि मुझसे कुछ काम अच्छे हो गए, उनको तो मैं दिखा सकता हूँ, लेकिन कुछ काम मुझसे क्या गलत भी हो गए, मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही है, मुझे हौसला नहीं हो रहा है, मैं जुरत नहीं कर रहा हूँ कि मैं आपके सामने उनको पेश करूँ, इसलिए आप मुझे माफ़ कर दें। मुझे जिस वक्त आपने फरमाया था मैंने ये समझा था कि आपने मुझे आज़ाद छोड़ दिया, जो करना है करो लेकिन उसको लिख लो, लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है मुझे आपके सामने इसको क्या पेश करना है, हालांकि खुद लिखा था, खुद किया था और खुद लिखा था। तो अब्बा जान ने कहा बेटा ये तो आपको समझाने के लिए तरबियत के लिए मैंने कहा था, अब याद करो तुम चाहे खुद लिखो या न लिखो, अल्लाह ने व इन्ना अलैकुम लहाफिजीन किरामन कातिबीन यालमून मा तफ़, तुम्हारी हर चीज़ नोट हो रही है, तुम चाहो न चाहो वो नोट हो रही है, ये फिजाएं तुम्हारी हरकतें जो है महफूज कर रही हैं। अल्लाह जिस आजकल तो समझना आसान है, शायद पहले ना समझ, आजकल सीसी कैमरा है एयरपोर्ट पर, रेलवे स्टेशन पर, बस स्टैंडों पर, मॉल्स में, जगहों में, हर जगह चौक में, शाहराहों पर लगे हुए हैं, और हर इंसान को कि भाई यू आर अंडर ऑब्जर्वेशन, तुम अंडर ऑब्जर्वेशन हो, हर एक जो है परेशान कि जो है मैं ऑब्जर्वेशन में हूँ, मुझसे कोई गलत हरकत ना हो। अरे भाई ये जब नहीं थे, ये तो इंसान की बनाई हुई चीज़ है, कुरान कहता है क्या क्या यौम इज़्ज़न तो हद्दिसु अखबारहा, वो दिन याद करो जब ज़मीन अपनी खबरें बताएगी, ज़मीन गवाही देगी इस आदमी ने मुझ पर जो है नेक काम किया, इस आदमी ने मुझ पर जुल्म किया, इस आदमी ने मुझ पर बदकारी की, इस आदमी ने मेरे ऊपर सूद खाया, इस आदमी ने मेरे ऊपर कत्ल गारत की, इस आदमी ने मेरे ऊपर एहसान किया, इस आदमी ने मेरे ऊपर रहकर गरीबों को जो है सताया, और इस आदमी ने मेरे ऊपर रहकर गरीबों की खिदमत की और बेवाओं की, मिस्कीनों की खिदमत की, हर चीज़ की हर चीज़ जो है दर्ज हो रही है और हर चीज़ का रिकॉर्ड क्या है महफूज़।
तो मेरे भाइयों, उस वालिद ने समझाया, कहा बेटे चाहे तुम खुद लिखते या न लिखते, अल्लाह के लिखने वाले तुम्हारी डायरी लिख रहे हैं, और इसका रिजल्ट एक दिन आएगा, एक दिन रिजल्ट आएगा और वो तुम्हारे सामने पेश कर दिया जाएगा और तुमसे कहा जाएगा इकरा किताबक, पढ़ो अपनी किताब को, पढ़े अपने नामे अमाल को, कफा बिनफ्सिकल यौम अलैक हसीबा, तुम अपने अपने आप का खुद हिसाब करो, खुद बताओ तुम जन्नत में जाने के लायक हो या जहन्नम में जाने के लायक हो। तो मेरे भाइयों, ये दिन आने वाला है, उसमें हमें अल्लाह के सामने हाजिर होना है। किसी के नामे अमाल दाहिने हाथ में होगा, किसी का नामे अमाल बाएं हाथ में होगा। जो नामे अमाल दाहिने हाथ वाले हैं वो कामयाब होंगे, जो बाएं हाथ वाले हैं जो नाकाम होंगे। लिहाजा हमारी ज़िंदगी ये नहीं कि मनमानी ज़िंदगी, हमको एक ज़ाबते के तहत, वो ज़ाबता जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दीन है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल हैं। रसूल माने वो वाजिबुल इताअत हैं। रसूल के माने कुरान कहता है वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह, हमने किसी रसूल को नहीं भेजा मगर इसलिए भेजा कि अल्लाह के हुक्म से उसकी इताअत की जाए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के रसूल हैं, उन्हीं का कानून, उन्हीं की सुन्नत चलेगी। अभी आपने सुना सैयदना ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे, लेकिन वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कानून चलाएंगे, उन्हीं का कानून चलाएंगे। एक हदीस में आता है ईसा अलैहि सलाम जब तशरीफ़ लाएंगे, आप खिंजीर को कत्ल करेंगे, आप सलीब को तोड़ देंगे और जिजिये को माफ़ कर देंगे, जिजिये को मौकूफ़ कर देंगे, और जिजिया तो लिया जाता है। तो एक तालिब इल्म ने उस्ताद से सवाल किया, मुहद्दिस से, कहा हजरत आप तो कहते हैं कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर चलेंगे और आपके दीन ही को राइज करेंगे, तो यहाँ तो हदीस में लिखा है ईसा अलैहिस्सलाम जिजिये को बंद कर देंगे, तो ये तो हो गया उन्होंने नई शरीयत चालू कर दी, नया हुक्म चालू किया। तो उस्ताद ने कहा अरे भाई गौर करो, ये वो खुद कर रहे हैं, ये खुद कर रहे हैं। कहा जी, कहा नहीं, उनको समझो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसे कोई अफसर होता है, अफसर को कहीं जाना होता है तो वो अपने जो है उसका जो नायब होता है उसको कहता है मैं जा रहा हूँ ये करना वो करना वो करना। उन्होंने फरमाया मुहद्दिस ने कि हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज ही इससे पहले अपनी उम्र शरीफ में ईसा अलैहिस्सलाम के लिए आर्डर छोड़ के गए हैं, ईसा अलैहिस्सलाम आप जब आओगे आपको ये करना है ये करना है ये करना है। तो आर्डर किन का है? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये शान है जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया लौकान मूसा हयन लमा वसी इल्ला तिबाई, अगर मूसा अलैहिस्सलाम हयात होते उनको भी मेरी इतबा के बगैर चारा नहीं। तो मेरे भाइयों, ला इला इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने वाले को किसी भी तरफ देखने की कोई न ज़रूरत है, न हाजत है और न इजाज़त है, क्योंकि उसको अल्लाह ने एक पैगंबर बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे हैं, एक दीन हक से नवाजा है, ख़त्म नबूवत के अकीदे से नवाजा है, उसको उसी रंग पर रहना चाहिए, न ये कि जो भी रंग देखे उसमें रंगने के लिए चला जाए। बड़ा अफसोस होता है कि क्रिसमस के मौके पर, न्यू ईयर के मौके पर हमारे मुसलमान जवान जो है उसी रंग में रंग जाते हैं, हालांकि उनको पता नहीं होता हम कितनी ब्लंडर कर रहे हैं और कितना ज़बरदस्त गुनाह कर रहे हैं। अल्लाह के सामने हम कल क्या जवाब देंगे? हम समझा सकते हैं, फिर तो इंसान को फमन शाह फल यूमिन उमन शाह फल यकफुर, जो चाहे ईमान लाए जो चाहे कुफ्र इख्तियार करे, अपनी मर्ज़ी है। लेकिन बहरहाल हमें बात बतानी है कि भाई अल्लाह ने आपको अपने रंग में रंगा है, इस रंग को छोड़कर दूसरे रंग में मत जाओ। ये बहुत ज़बरदस्त रंग है, ये बहुत अजीम रंग है, ये बहुत तरक्की वाला रंग है। हज़रात सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने जब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक दामन थामा, कुरान मुकद्दस को सीने से लगाया, फिर उन्होंने कभी भी जो है उसके साथ बेवफाई नहीं की। और आज भी हमसे मुतालबा है, अल्लामा इकबाल अल्लाह ताला उन पर करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए, हमारे बर्रे सगीर के पूरे आलम इस्लाम के ज़बरदस्त शायर हैं, तो अल्लामा इकबाल ने एक किताब लिखी शिकवा, उसमें उन्होंने वो तमाम शिकायतें जो एक मुसलमान आज करता है कि हमारे ऊपर ये क्यों है, हम ऐसे क्यों हैं, हम ऐसे क्यों हैं, वो सारे शिकवे उन्होंने जमा किए, तो शिकवा किताब लिखी शायरों शेर व शायरी में, और फिर उसका जवाब दिया
ये तो बंधु नाम लिखा जवाब है शिकवा। तो उसमें अशार हैं अजीब व गरीब, पढ़ना चाहिए उसको। उसमें आखिरी शेर जो इकबाल ने लिखा है उसमें जबरदस्त पैगाम है, वो क्या है कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे। इकबाल ने लिखा कि अल्लाह फरमाते हैं मुसलमान से, ए मुसलमान अगर तू जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वफादार बनकर रहेगा, आपकी खत्म नबूवत के अकीदे पर मजबूती से रहेगा और दाएं बाएं इधर उधर नहीं जाएगा। आजकल बड़े बड़े शयातीन खड़े हो गए, पहले ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीयीन हैं, हमारा अकीदा है आपके बाद कोई पैगंबर नहीं, किसी भी रंग में किसी भी फॉर्म में किसी भी शक्ल में कोई पैगंबर, किसी की कोई गुंजाइश नहीं। मैंने आपको वाज़ेह कर दिया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के और बतौर पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम वो आएंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे, उनकी पैगंबरी छीनी नहीं जाएगी, लेकिन उनका रोल नहीं चलेगा, रोल चलेगा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 30 बड़े बड़े कज्जाब आएंगे पैदर पे, 30 बड़े कज्जाब झूठे जो कहेंगे नऊज़ बिल्लाह वो पैगंबर है। फरमाया ये सब जहन्नमी हैं, ये सब जो है बातिल परस्त हैं, उनकी तरफ मत जाना। फरमाया अना खातमुन नबीयीन ला नबिय बादी, मैं आखिरी पैगंबर हूँ, मेरे बाद कोई पैगंबर आने वाला नहीं। पिछली सदी में मिर्ज़ा कादियानी खड़ा हुआ और सबको पता है उसका अंजाम कितना बुरा हुआ, गंदगी में लतपत होकर उसका इंतकाल हुआ, अल्लाह ने दुनिया में उसको सजा दी। और आजकल मुख्तलिफ जगहों पर ऐसी आवाज़ें, एक शकील इब्ने हनीफ नाम का एक गुमराह खड़ा हुआ, वो अपने को मेहदी भी कहता है, मसीह भी कहता है, पता नहीं क्या क्या दावे करता है, हालांकि अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बनाया। इस वक्त आलम इस्लाम के जो हालात हैं, मुसलमानों को घबराने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन करीब अल्लाह तबारक व ताला का फैसला है, ये दीन हर कच्चे और पक्के घर में दाखिल होकर रहेगा, कोई इज्जत से इसको लेगा और कई किसी को जलील होकर इसको लेना पड़ेगा। अल्लाह का फैसला ये दीन हर घर में दाखिल होगा, हदीस सही में ये कच्चे और पक्के घर में, हत्ता कि जो खीमे होते हैं जो वक्ती तौर पर जो है बनाते हैं शेड, उनमें भी ये दीन पहुंचेगा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा है, और आप से बढ़कर कोई सच्चा नहीं।